अरे वाह, इतनी सारी गाड़ियाँ और ट्रेन। ओ नो, ये क्या? अरे ये तो बिट्टू की ऑटो लग रहा है। ओए, ये तो चुड़ैल ने लटका दिया हमारे बिट्टू को। ओ नो नो नो। और ये क्या सिट्टू, तुम्हारा ऑटो को किसने पलटे कर दिया? ओ नो, ये तो बहुत गंदा चुड़ैल का काम होगा यार। ओ नो नो नो, तुम्हारी इतनी ब्यूटीफुल ऑटो को उल्टा लटका दिया। और ये क्या? अरे ये तो कार को किसने तोड़ दिया? ओए बाघ इधर तो क्या कर रहा है यार? अरे वाह। ओ नो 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 नो, यहाँ पर तो कितनी सारी ट्रेन भी है। वाह। और ये क्या? अरे ये तो चुक चुक वाला ट्रेन लग रहा है, कार्टून वाला। अरे वाह। वही मंकी मामा इधर क्या कर रहा है? चलो पहले मैं इसको चला के देखता हूँ। वाह। अरे तुम यहाँ से हटो यार, हमारी ट्रेन चलेगा यहाँ से। तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? तुम तो अपनी पटरी में जाओ, अपने रेलवे ट्रैक में जाओ। वाह। चलो चलो भागो यहाँ से, जल्दी से भागो भागो भागो। अरे वाह। और अब तो हमें ये क्या, इधर मंकी मामा है, हमें तो इनका मदद करना पड़ेगा। अरे मंकी मामा, आपका पास तो गान है। वाह, ये गान को दे दो है यार, हमें थोड़ा टाइम के लिए। मैं इन चुड़ैल को मार के आपको दे दूंगा, और इन टाइगर को। अरे वाह, ये देखो हमारे बिट्टू को कितनी बेरहमी से इसने लटका दिया क्रेन से। मारो इसको, टिश्वाओ। वाह, बहुत बढ़िया, ये तो एक ही गली में गिर गई। अरे वाह, रुक जा, मैं तेरे को निकलता हूँ। अरे बिट्टू, थोड़ा सा वेट कर लो, और पहले मैं इसको भी मार देता हूँ, नहीं तो ये तो बिट्टू को खा जाएगा। वाह। अरे बाघ, तेरी ऐसी की तैसी, रुक जाओ, मैं तेरे को मार सीधा शूट करता हूँ। मारा मारा, टिश्वाओ। वाह। अरे वाह, बहुत बढ़िया। चलो यहाँ से हम इनको निकालते हैं, नहीं तो यहाँ बहुत खतरा है, ये बाघ आके इनको खा जाएगा। और ये कार तो बहुत खूबसूरत है ना? वाह, 46 नंबर वाला कार। अरे वाह, ये तो ब्लू कलर में बहुत सुंदर है। और तू इधर आ जा। अरे वाह, मांग के मामा, थैंक यू आपका गान देने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया हमारी मदद के लिए। अरे वाह, सिट्टू तुम पहले नीचे आ जाओ, पहले तुम नीचे आ जाओ, इधर रुको। अरे वाह, और मैं तुम्हारी ऑटो रिक्शा को भी सीधा कर देता हूँ। चलो इसको ऑन कर देता हूँ, इंजन को। वाह, चलो चलो आप जा सकते हो। ओए, ये तो अंधेरा हो गया पूरा। अरे वाह, ये क्या? वाह, कितनी सुंदर लाइटिंग है सिट्टू की ऑटो में। अरे वाह, ये देखो डिस्को का जैसा लाइटिंग है। वाह, बहुत बढ़िया है ना? ओए, ये क्या मुर्गी यहाँ पर क्या कर रहा है? अरे तुम क्या कर रहे हो? वो नो, ये क्या? अरे इसका मुर्गी के बच्चे लग रहे हैं। ये देखो मिट्टी में किसी ने गाड़ दिया शेर ने। रुक जाओ, मैं तुम्हारा भी मदद करता हूँ। वाह, ये क्या? अरे ये तो रेबिट है। वाह, तुम जेसीबी चला रहे हो? अरे जेसीबी आ जाओ, हमारी मदद करो, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। वाह, चलो चलो, इन सी मुर्गी को निकल। ओ नो, रो हो। अरे वाह, तोड़े के लिए बच गया नहीं, ये तो ट्रेन धक्का मार देता जेसीबी को। वाह, चलो चलो फिर से चलो, और जल्दी से ट्रेन आने का पहले इन मुर्गियों को यहाँ से निकालो, जल्दी से निकालो, इनकी मम्मी रो रही है उधर। वाह, निकालो निकालो यार, क्या हो गया? ऐसे नीचे हो जाओ, और ऐसे करके निकालो। अरे वाह, चलो जल्दी से निकालो। ओ नो, ट्रेन आ गया। ओ नो नो नो, ये ट्रेन इतनी स्पीड से चलता है यार, बड़ी जल्दी आ जाता है। और वहाँ पर तो बुलेट ट्रेन भी चल रहा है। चलो चलो आप चलो, आप चलो। वाह, और निकलो, खुदाई करो यहाँ पे, जल्दी से खुदाई करो। अरे वाह, जल्दी खुदाई करो। वाह, एक को निकल दिया, अब उसका बारी है। अरे ट्रेन आने से पहले निकल दो। वाह, बहुत बढ़िया। ये देखो बुलेट ट्रेन चल रहा है यहाँ पर हमारा। और ये क्या? अरे ये तो मुर्गे। जाओ जाओ, तुम अपने दोस्त के साथ जाओ अपनी। वाह, और इसको भी यहाँ से निकलते हैं मुर्गे को। कुकरे कुक, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, तुम तो अंडा देने वाले हो, इधर रुक जाओ तुम। अरे वाह, तुम अंडा देगा तो मुझे दे देना, मैं एक फ्राई करके खा जाऊँगा। वाह, और ये देखो, अब बे चुड़ैल तेरी ऐसी की तैसी, मैं यहाँ से बिट्टू को पहले निकलता हूँ। आ जाओ आ जाओ आ जाओ बिट्टू, आ जाओ। ओ नो, तुम्हें कितनी खतरनाक तरीके से लटका के रखा था। अरे वाह, निकलो निकलो, तुम जल्दी निकलो यहाँ से, मैं भी मदद करता हूँ, फिर तुमको लेके मैं हॉस्पिटल जाऊँगा। अरे वाह, बहुत बढ़िया है ना? ये देखो कितनी सुंदर ट्रेन भी है हमारा। वाह, तुम इधर रुको। अरे वाह बिट्टू, तुम्हारी ऑर्डर इसका तो सबसे अच्छा है, सबसे खूबसूरत है। वाह, ये तो बहुत महंगा वाला होगा। अरे वाह, ओ नो, ये क्या? अरे बेबी एलिफेंट, तुम इसका ऊपर क्या कर रहा हो? ये तो रोबोट है, ये तुमको मार देगा यार। निकलो निकलो, जल्दी से उतरो इसके ऊपर से, नहीं तो ये तुमको मार देगा। वाह, तुम इसका ऊपर कैसे चढ़ गए? वो नो, लगता है इस तुम्हारा दोस्त बन गया है ये रोबोट। ओ, ये ट्रेन आ रहा है, इधर रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। अब चलो, अब जाओ तुम, नहीं तो तुमको ट्रेन धक्का मार देगा भाई। जब निकलो निकलो, जल्दी से भागो यहाँ से। अरे वाह, ये देखो कितना स्पीड से ट्रेन चल रहा है ना, इसका सामने कोई भी आएगा तो ये तो सीधे ही मार देगा लोगों को। वाह, चलो इस रोबोट को चला के देखते हैं। कहाँ है तुम्हारा स्विच? ये देखो, आपने ऑन कर दिया। वाह, कितनी बढ़िया इसका लाइटिंग। वाह, और केक के जैसे चलता है ये। अरे वाह, बहुत सुंदर है ना? वाह, ये देखो, ये तो आगे भी जाता है, साइड में भी चलता है, और इसमें कितने सारे लाइटिंग भी है। वाह, बहुत खूबसूरत। वो तो ठीक है, लेकिन यार हमें यहाँ पर और भी कुछ काम करना है। चलो तुम इधर साइड में आ जाओ, तुम इधर साइड में इधर आ जाओ। और डोरेमोन, तुम लोग क्या कर रहे हो?
तुम लोग ढोल बजा रहे हो, बजाओ बजाओ बजाओ। अरे वाह, तुम लोग ट्रेन स्टेशन में आकर ढोल बजा रहे हो, आराम से बजाते रहो। वाह, लेकिन यहाँ पर कुछ बाग दिख रहा है यार हमें पहले। वाह, ये देखो, ओ नो, ये तो बेबी को खाया जा रहा है लगता है। ये देखो, और बेबी का इधर खेलना भी है। ओए तू क्या कर रहा है इधर डोरेमोन? और बजा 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 यार, ढोल बजा। अरे वाह, बहुत बढ़िया। और ये क्या, इतने बड़े ढोल लेके तो यहाँ पर मिट्टी के नीचे रुक गया है। वाह, अबे तो हम इसको मारना पड़ेगा। ओह नो, ये लड़ी कौन है? ये लगता है इस बेबी की मम्मी है। अरे अरे रुक जाओ, मैं आपकी बेबी को दे रहा हूँ। पता है मुझे, आपकी बेबी के खिलौना ले लिया बाघ ने। अरे इधर कौन सोया हुआ है? उठ जा भाई उठ जा, कितने देर से सो रहा है तो जल्दी उठ। ओह नो, ये तो स्पाइडरमैन है। अरे अरे आ जाओ हमारी मदद करो यार स्पाइडरमैन, जल्दी से इसको मारो, मारो टिस्ट्रॉन्ग। वाह, बहुत अच्छा हमारी मदद के लिए। ओह नो, चलो चलो चलो, तुम इधर साइड में आ जाओ और यहाँ पे हम इस मार्बल को डाल के देखते हैं। लगता है ये बहुत अच्छे होने वाले हैं। अरे वाह, ये देखो कितने खूबसूरत खिलौना है ना। वाह, बहुत खूबसूरत। चलो चलो और एक डाल देते हैं यार, ये तो बहुत अच्छा लग रहा है मुझे चला खिलौनों में। अरे वाह, ये खिलौना बहुत अच्छा है। ओह नो, और लेडी आप इधर आ जाओ, अपनी बातचीत के पास आ जाओ। ओके, बाय बाय।